ठीक है फाड़ो। हेलो गाइस, ये है मैग्नेट है घुटनों के। इसके अंदर बारीक बारीक मैग्नेट है, ये देखिए 4-5 मैग्नेट आते हैं इसके अंदर। और ये चिकट टेप है लगाने के लिए। इस तरह से घुटने दर्द देते हैं तो उसी के लिए रात में लगाकर सो जाने का है। इस तरह से पैक हो जाते हैं हालत के हिसाब से। छोटे बड़े बेल्ट होते हैं, ये देखिए गाइस। और ये दूसरा वाला भी है, इसके अंदर इलास्टिक है, कितना भी खींच के लगा सकते हैं। आरामदेह है ये। देखिए, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।